बहुत दिनों से मेरे मन में थी कि मेरे गार्डन में जेड प्लांट होना ही चाहिए और वो भी फ्री में। तो आज मुझे ये मेरे फ्रेंड के घर दिखा तो उसका छोटा सा हिस्सा मैं ले आई। और ये गिलास भी रबड़ी का भी पड़ा था मेरे पास, तो इसके होल कर लिए। और फिर मैंने मिट्टी में डाली थोड़ी सी हल्दी, कोई कीड़ा वगैरह होगा तो वो मर जाएगा। फिर मैंने इसको फिल कर लिया और फिल करने के बाद मैंने एलोवेरा का कुछ हिस्सा लिया और उसमें इसकी जो जड़ें बनेगी वो एरिया इसको डिप कर दिया। फिर मैंने इसको प्लांट कर दिया और फिर मैंने इसमें वाटरिंग कर दी। ये मेरा जेड प्लांट तैयार।